हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाले हैं हार्बीवोरस एनिमल्स एंड कार्निवोरस एंड ओमनिवोरस। तो हार्बीवोरस वे होते हैं जो सिर्फ ग्रास खाते हैं, और ये उसकी डेफिनेशन है। ये रही कार्निवोरस। कार्निवोरस वे होते हैं जो सिर्फ मीट खाते हैं, इसकी डेफिनेशन ये रही आपके सामने। एंड फ्रेंड्स, ओमनिवोरस वे होते हैं जो प्लांट्स और मीट दोनों को खाते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।